बहुत सारे घरों में होता होगा, ठीक है। जितने लोग देख रहे हैं ना, अमूमन मेरा ख्याल है कि ये तकरीबन 90% घरों में अगला जो मैं करने लगी हूँ ये टोटका होता होगा। ये एक टोटका है, ठीक है। टोटके को आप हमेशा टोटके के तरीके से ही इस्तेमाल किया करें, ठीक है। टोटका जो होता है, मैं इसको फर्स्ट एड बोलती हूँ, असल में हिकमत टोटके के अंदर ही है। ये लिखें, उस नमक वाले में डाला आपने? नमक वाले में। अच्छा, जब क्या होता है कि जब हमारे पास बादाम नहीं होते तो हम क्या करते हैं कि 2 चुटकी जो नमक है वो तवे पे डाल दिया, 2 चुटकी नमक डाल दिया। जब वो सही गर्म हो गया तो उसके अंदर हमने पानी डाल दिया। उसको कहते हैं तवे का पानी, नमक का पानी नहीं कहते, उसको कहते हैं तवे का पानी। इमरजेंसी खांसी का इलाज। इसमें क्या लगा आपका? सिर्फ 2 चुटकी नमक। आप इसको अगर जितनी मर्जी खांसी हो रही हो फिजा, ठीक है, आप इस गरम गरम पानी को ना, गरम गरम पानी को, ठीक हो गया, आप जरा ये वाली चम्मच लेके इसके साथ लेके देखिए आपके गले को, आप देखिएगा रिलीफ कैसे मिलता है। फिर आप दवाएं देंगे गरम गरम ही? हाँ हाँ, तो और क्या।